डक यानी बतख। बतख पानी में रहती है। इसकी छोटी गर्दन और बड़ी सी मोटी चोंच होती है। बतख के पैर झिल्लीदार होते हैं, यानी दो उंगलियों के बीच एक त्वचा सी बनी होती है। आइए अब इसे बोलने का सही तरीका सीखते हैं। डुक इसका गलत उच्चारण है। इसे सही से बोलने के लिए पहले बोलें ड, फिर उसमें जोड़ दें क। जोड़कर बोलिए डक। एक और बार डक। फिर से कोशिश कीजिए, बोलिए डक। वेरी गुड, बिल्कुल ठीक था।